अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं ज़ैनब काशिफ और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल ज़ैनब टीवी। आज मैं आपको नेक्स्ट 5 साउंड ऑफ अल्फाबेट लिखना सिखाऊंगी और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। के साउंड देता है काफी और के से बनता है काइट। और किंग के साउंड देता है काफी और के से बनता है काइट और किंग। हमने काइट और किंग को भी उर्दू में लिख के देखा है, इसमें भी सबसे पहले काफी आता है, इसीलिए के साउंड देता है काफी। एल साउंड देता है लाम और एल से बनता है लेमन। और लैम्प और एल साउंड देता है लाम की और एल से बनता है लेमन और लैम्प। लेमन और लैम्प को भी हमने उर्दू में लिख के देख लिया, इसमें भी सबसे पहले लाम ही आता है, इसीलिए एल साउंड देता है लाम की। एन साउंड देता है मीम की और एन से बनता है मून। और मैंगो एन साउंड देता है नीम की और एन से बनता है नून और मैंगो। नून और मैंगो को भी हमने उर्दू में लिख के देख लिया, इसमें भी सबसे पहले मीम ही आता है, इसीलिए एन साउंड देता है मीम की। एन साउंड देता है नून की तो एन से बनता है नेट। और नेस्ट एन साउंड देता है नून की और एन से बनता है नेट और नेस्ट। हमने नेट और नेस्ट को भी उर्दू में लिख के देख लिया, इसमें भी सबसे पहले नून ही आता है, इसीलिए एन साउंड देता है नून की। ओ साउंड देता है अलिफ और वाव की, जो मिलके साउंड देते हैं ओ का और ओ से बनता है ऑरेंज। और ओवल और ओ साउंड देता है अलिफ और वाव की, जो मिलके साउंड देते हैं ओ का और ओ से बनता है ऑरेंज और ओवल। ऑरेंज और ओवल को भी उर्दू में लिख के देख लिया, इसमें भी सबसे पहले अलिफ ही आता है, इसीलिए ओ साउंड देता है अलिफ और वाव की, जो मिलके साउंड देते हैं ओ का। के साउंड देता है काफ
पहले ओ ही आता है, इसीलिए ऑरेंज ओ साउंड देता है ओ की। तो उम्मीद है कि आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी